रेगिस्तान में तोता और उसका बच्चा जमीन पर बैठकर जूस पी रहे थे। फिर दोनों मिलकर एक ट्रॉली में ढेर सारी रंग बिरंगी जेम्स चॉकलेट गोलियां लेकर आते हैं। तोता और उसका बच्चा मिलकर उन्हीं चॉकलेट जेम्स से एक मजबूत घर बनाना शुरू करते हैं। वो ध्यान से गोलियों को जोड़कर दीवार खड़ी करते हैं और फिर छत लगाते हैं। कुछ ही दिनों की मेहनत के बाद एक सुंदर रंगीन चॉकलेट जेम्स का घर तैयार हो जाता है। घर बनने के बाद तोता और उसका बच्चा बाहर बैठकर आराम से चॉकलेट खाते हैं। तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।